हेलो फ्रेंड्स। तो मैं आज शेयर करने वाली हूँ आपके साथ चाय मसाला, जो स्पेशली सर्दी में आप इसे यूज़ कर सकते हो। कोल्ड एंड कफ में ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इसमें मैंने लिए हैं कुछ बेसिक मसाले जो मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं, जैसे सूखी तुलसी, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, मिश्री और बड़ी इलायची, मुलेठी और जायफल, सौंफ। ये सब आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएंगे। और ड्राई जिंजर। और कुछ मसाले इसमें काफ़ी हार्ड हैं, तो उन्हें थोड़ा क्रश कर लेना, जिससे आसानी से ये ब्लेंड हो जाएं। तो चलिए आज इस मसाले को हम तैयार करते हैं। तो देखिए, मैंने कुछ मसाले जो हार्ड थे उनको खल्लड़ कुटने से क्रश कर लिया है। अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए, मिक्सी में मैंने इसको चला लिया है। तो देखिए कितना अच्छा पाउडर इसका बन गया है। और ये पाउडर हमारा कम से कम 4 से 5 महीने तक सेफ रहता है। तो आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हो, सर्दियों में या गर्मियों में। अच्छे टेस्ट के लिए, अलग चाय बनाने के लिए इस मसाले को आप यूज़ कर सकते हो। इसे अच्छे से साफ डिब्बे में भर के इसको रख देना है। और 1-2 कप चाय में आपको 1/4 टीस्पून ये मसाला ऐड करना है। थैंक यू।